चलिए एक छोटा सा सीन दिखा रहे हैं। ये छोटा सा सीन हौसला बढ़ाता है। संडे स्पेशल है ना, तो संडे स्पेशल में कुछ अलग तरीके की बातें करते हैं। ये सीन बनता है, इसमें शालू शर्मा है। शालू शर्मा का प्रमोशन हुआ है, प्रमोशन होकर वो हेड कांस्टेबल बन गई हैं। वो अपने घर की जिम्मेदारी भी निभाती हैं, थाने की भी जिम्मेदारी निभाती हैं और निभाती हैं दूसरी जिम्मेदारी। फिर सीओ पूनम सिरोही ने न केवल उनका ढांढस बनाया बल्कि उनके ईमानदारी से काम करने को लेकर भी उनकी हौसला अफजाई की, उनको शुभकामनाएं दी और कहा कि जब भी आपको कोई प्रॉब्लम हो, टेक्निकल प्रॉब्लम हो, तो बड़े अधिकारियों से आप मिलिए। महिला पुलिस कर्मियों की आवाज बहुत ध्यान से, संजीदगी से सुनी जाती है। तो संडे स्पेशल का ये जो पहला शॉट है, ये शॉट काफी सुकून देने वाला है, क्योंकि आधी आबादी लगातार काम कर रही है। ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद कुछ और खबरें। मिलते हैं ब्रेक के बाद। हाँ, अच्छा तुमसे बोल घूम फिर के नहीं आ रहे। अश्विनी बड़ा फंक्शन बड़ा अच्छा लड़का है, वही जो सदर के हाथ में ना बच्चे भी हमारे बेटा है। अच्छा अच्छा बेटी है। अच्छा अच्छा चलो चलो बोलिए।